नमस्कार दोस्तों, मैं चिन्मय होता, आप देख रहे हैं चिन्मय जोन। दोस्तों आज मैं आपको लेके आया हूँ, एक वाटरफॉल है जिसका नाम है पुतुड़ी वाटरफॉल। मैं उसके बारे में आज आपको डिटेल बताऊंगा। धन्यवाद दोस्तों। आज हम सब फ्रेंड लोग एक वाटरफॉल देखने जा रहे हैं। अभी हम रास्ते में हैं और हम घर से निकले हैं। ये बोस से पुतुड़ी 90 किलोमीटर है और फुलवानी से 18 किलोमीटर दूरी पे है। हम अभी पुतुड़ी के रास्ते जा रहे हैं। अंदर घने जंगल है। यह है पुतुड़ी मेन गेट है, यहाँ से हम एंटर करेंगे। आप देख सकते हैं वहाँ पे लिखा हुआ है पुतुड़ी। हम सब दोस्त लोग नए साल के लिए हम घूमने निकले हैं और आप लोगों को भी एक नए जगह के बारे में आपको जानकारी देंगे। ये जगह है पुतुड़ी वाटरफॉल है। ये फुलवानी से आपको 18 किलोमीटर दूरी पे है, घने जंगल के बीच है। देखिए बहुत सुंदर नज़ारा है। बहुत अच्छा सीन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। देखिए ये वाटरफॉल है, बहुत सुंदर एक वाटरफॉल है। आप लोगों को देखने में बहुत अति सुंदर सीन है। बहुत सारे लोग नए साल में पिकनिक मनाने आए हुए हैं। तो ये है फुलवानी में सबसे अच्छा होटल है, होटल सालू की। यहाँ के होटल के बारे में मैं
आगे टोटल डिटेल एड्रेस दे दिया हूँ। आप यहाँ से आप होटल सालुंकी में कांटेक्ट करके आपका रूम बुक कर सकते हैं, वहाँ पे खाना खा सकते हैं। बहुत अच्छा होटल है। वीडियो आपको कैसा लगा मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक, कमेंट और शेयर कर देना। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।